दोस्तों को बुला सकूं वो तकलीर उस तरह ना कर सकूं नहीं इंसान भाई मेरे लिए तो आपके जो चंद कलमात हैं चंद दोस्त हैं वो भी काफ़ी है आज तो आपने बहुत से दोस्तों को यहाँ पे इन्वाइट किया है मैं इन सब का भी शुक्रगुजार गुजार हूँ ये आसान काम नहीं है मेरे लिए ये आसान काम नहीं है कि दावतों में हर रोज शरीक हूँ और जबकि ये सारे दोस्त यहाँ पे तशरीफ फरमाए हैं और यहाँ पे हमारी बहन डॉक्टर मरिय सादा और मेरी बहन शबनम और मास नादिया शेषा मैं इनका अक्सर नाम भूल जाता हूँ माफ करना तो ये भी यहाँ पे तशरीफ फरमाए मुझे पहले इन भाई जो फरमा रहे थे की जो है यहाँ पे इंडस्ट्री लगनी चाहिए उस पर हाजा साहब ने भी कुछ अपना हमारे प्रेसिडेंट साहब ने भी कुछ रोशनी डाली है दरअसल बात यह है कि इस वक्त नफसा नफसी का आलम है पाकिस्तान इस वक्त जिन हालात में से हम गुजर रहे हैं इसी यहां भी चीजें रुक जाए जिस जगह पे हम खड़े हैं, यहाँ भी अगर चीजें रुक जाए तो इतनी परेशान कौन सूरत हाल है कि कोई भी सेंसिटिव आदमी जब टीवी के सामने से उठ के अपने कमरे में जाता है तो उसका सर घूम रहा होता है पता नहीं क्या पाकिस्तान के साथ बनने वाला है बड़ी उस वक्त किसान जो है वो डिफॉल्ट नहीं करेगा तो अल्लाह ताला करे और ये पूरी मेहनत के साथ सब लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं हमारी हुकूमत बाकी अदारे हौसला अफजा खबरें भी मिल रही हैं अल्लाह ताला करे कि हम इस देश से अच्छे तरीके से निकल जाए और लेकिन ये बात आपकी जो आपने सजेशन दी है इस हाउस के बारे में इसमें हालात कुछ भी हों हमें अपनी एफर्ट्स जारी और सारी रखनी चाहिए हमारे पास बड़े दोस्त बैठे हुए हैं साहब बैठे हुए हैं इन्हें टास्क दें देखें आप ये दिन बारे में जो किसान भाई फरमा रहे थे जान मैं ये बात अक्सर की है और ये बात मैं दयानदारी से कह रहा हूँ कि मैं जहाँ भी पहुँचाऊँ और ये जो तारीफें सुनता हूँ इसमें मेरे दोस्तों की और बेपना एफर्ट शामिल है और मैं उनका भी जिक्र करना ज़रूरी समझूँगा कि जिन्होंने मेरी जिन्होंने मेरी ग्रूमिंग की मैं हाजा सत्र साहब और हाजा जकाउद्दीन साहब और मेरे सामने डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं यकीन जाने के मैं जब इधर आके बैठता हूँ और डॉक्टर साहब उधर बैठे होते हैं तो मैं कुछ अनइी फील किया की है लेकिन आज भी इसका जिक्र करना जरूरी समझूंगा कि डॉक्टर साहब की जो एफर्ट्स हैं जो इन्होंने चैम्बर में मुझे साथ लेके चले हैं जहाँ तक पहुँचाया है उसमें डॉक्टर साहब की एक है तो हमारे पास अल्लाह ताला के फजल से एक अच्छी टीम है आज हम मैं बड़े एयरपोर्ट की मीटिंग में शामिल ले हुआ आज मैं एयरपोर्ट की मीटिंग में गया हुआ था तो वहाँ पे भी बहुत से दोस्तों के साथ मुलाकात हुई है तो ये दोस्त हैं जो वहाँ पे काम कर रहे हैं वही दोस्त हैं जो शायद उस चैंबर में भी काम कर रहे हैं बूटा साहब मेरे सामने बैठे हुए हैं ये उनके बेटे हैं जिन्होंने मुझे इतिहाद फाउंडर ग्रुप का चेयरमैन बनाया था उसकी इसके पीछे भी एक बड़ी लंबी स्टोरी है लेकिन हकीकत यह है कि मुझे वो दिन याद है कि जिस दिन भुटा साहब के घर पे एक मीटिंग थी जिसमें हमने इतिहाद फाउंडर ग्रुप का लीडर सिलेक्ट करना था या एलेक्ट करना था तो उसमें जो उन्होंने अल्फाज कहे वो मेरे लिए सरमा हयात है भूटा साहब ने स्पीच करते हुए ये कहा कि हमारे इस ग्रुप का तो सिर्फ एक ही लीडर होगा जिसका नाम शेख रियाज है और मैं सल्यूट करता हूँ उन वाले पे जिनका बेटा शेख रियाज है अच्छा। आज आप सब दोस्तों के जाने का बहुत बहुत शुक्रिया और डॉक्टर साहब ने जो बातें की हैं है, है। सामने बैठे हुए हैं की इनको पूछिए मैं इसके लिए कितना पुश करता रहा हूँ डॉक्टर साहब अब जो है ना वो लगाम तो आपके हाथ में है आप, तो आप इसको आगे लेके बढ़े हम आपके साथ हैं इंशाल्लाह शाह हाँ ख्वाजा साहब आप स्पीच कर में कहा कि आपके पास 2000 हजार खौत इस वक्त काम कर रही है ये हमारे लिए भी बड़े रश की बात है लेकिन आप मैं जिंदगी के उस हिस्से में पहुंच चुका हूँ ये मशवरे तो आ, आप राखे को देना मेरे लिए तो इससे सब चीजें बेकार हैं वो इसलिए कि मैंने तो अपनी सारी जिंदगी इन कामों को दे दी एक वक्त मेरे लिए भी था जब मैं बड़ा अग्रेसिव था इंडस्ट्री में तब तो, तो मेरे ऊपर वो मिर्ज़ा सुद्दुल्लाह ग़ालिब का वो शेर पूरी तरह सादक आता है कि इश्क ने ग़ालिब निकम्मा कर दिया वरना आदमी अच्छे थे काम से कौन हो सकता और उसी तौर पे जनाब रियाज शेख साहब हाजी मसूद अफ़सर साहब सैयद अली असनान साहब जनाब प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ साहब तमाम साहब का सदार सदर वीमे चैम्बर डॉक्टर मरियम एस मीनानी साहब की तबीयत ठीक नहीं है वो तशीर नहीं ला सके इसके अलावा चेयरमैन टैनिजोन ग्लाबल एसोसिएशन चेयरमैन स्पोर्ट्स गोड्स चेयरमैन रेडीमेड एसोसिएशन चेयरमैन सर्जिकल एसोसिएशन चेयरमैन हॉदी एसोसिएशन और तमाम खवानी आजाद आपकी तशीर खुशा कहता हूँ जैसा कि आप लोग के अजीम सबूतों को खराब तहसीन पेश करने के लिए यह महफिल सजाई है जनाब अहमुद्दीन शेख साहब ख्वाजा मसरूद अख्तर साहब और सैयद अली हसनैन साहब के एजाज ने मनकर इनको इस तकलीफ का मकसद यह है कि जिस तरह से इनको अप्रीशियट हमें हमेशा अपने हीरोज और शहदा की जो है वो कदर करती हैं और हमें भी चाहिए कि पूरी तरह से इनको अप्रीशियट करें और पेश करें निशान है। लेकिन आपनी पूरी कि इनको दे। <प्राथ> का नाम से की में हमेशा नक्शी मसायल को मन और मजबूत तरीके से हल करने के लिए वकफफ करती है उन्होंने मैं समझता हूँ शेख साहब आपका जो सबसे बड़ा कारनामा जो यहाँ में जिक्र करना चाहूंगा वो तो की आदत क्यादत सियालकोट चैम्बर की शक्ल में दी है और ये आपने कहा एक दो तीन बार नहीं अड़तीस बार नहीं और और जो भी क्यादत आप अपने बेहतरीन फैसलों के नतीजे में लाए हैं उन्होंने सब ने अब सियालकोट की सियालकोट चैम्बर की बिजनेस कम्युनिटी और सियालकोट शहर के लिए अपना भरपूर करदार किया आपके जो जितने भी इनिशियटिव हुए हैं अगर हम देखें एयरपोर्ट है उसके बाद एयर सियाल है पोर्ट है बहुत सारे ऐसे हैं काम पर अगर मैं नाम करवाना चाहूँ तो शायद एक लंबी लिस्ट हो जाएगी उसको लाते हैं और वो डिलीवर करते हैं तो इसके लिए हम आपको इंतहाई मशहूर हैं मैं वेलकम करता हूँ साहबका सदूर हनीफ खान साहब और खाजा साहब को सियाल इसके बाद मैं खाजा मसूद अख्तर साहब के हवाले से कुछ शायद ज्यादा अच्छी तरीफ ना करो लेकिन यहाँ ये कमल ये अमल काबिल जिक्र है कि खाजा मसूद साहब ने अपने काम के साथ उस कौम को बांध दिया चाइना को जो सारी दुनिया को बांध देते हैं तो ख्वाजा साहब हम आपको तो सलूट करते हैं और आपकी मेहनत आपकी अंतर कोशिशों और जो आपने हमें दी हम आपको भी अप्रिशिएट करते हैं और बहुत करते हैं क्योंकि आप आज मौजूद नहीं हैं उनका मुझे स्पेशल है कि मैं अवेलेबल हो सकूंगा और उन्होंने शुक्रिया अदा किया इस मौके की मुलासत से चूंकि यहाँ पे सारे स्टेक होल्डर्स बैठे हैं शेख साहब मैं आपकी और खास तौर पर चाहूंगा कि हम अपनी जो कुछ हो सका करें लेकिन एक काम शायद करने वाला अभी रह गया वो ये है कि हमारी जो तो इंडस्ट्री है इसकी सप्लाई चेन अब बिल्कुल सुगड़ गई जो इम्पोर्ट के हालात हैं हमारी जो इंडस्ट्री है वो सारी इम्पोर्ट के ऊपर जो वो के है वो चल रही है हमारे मल्ल के हालात हो गए हैं जो जहर मुबादा की सिचुएशन हो गई है इसमें हमारे लिए बहुत जरूरी हो गया है कि हम आ, अपनी लोकल इंडस्ट्री यहाँ पे एक्सेसरीज की सप्लाई चेन जो है उसको डेवलप करें ये काम शायद आ, लेवल पे बड़ा मुश्किल हो लेकिन अगर तो इसी लेवल पे इसी तर्ज पे हमें कोई ना कोई इनिशिएटिव लेना चाहिए ताकि हम जैसे अपनी लाइनिंग की कोई फैक्ट्री लगा सकें हम अपनी की फैक्ट्री लगा सकें हम जिपर की फैक्ट्री लगा सकें और इसमें हम जे भी जो मॉडल है जो जॉइंट वेंचर है चाइनीज के साथ वो भी और शायद हम गवर्नमेंट की भी सपोर्ट हासिल कर सकते हैं तो इस हवाले से मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि की निगरानी में एक कमेटी बनाई जाए जो इसका फ्रेमवर्क तैयार करे और इसमें तमाम जो डीडिंग एक्सपोर्टर्स हैं उनको शामिल किया जाए और जिस तरह से हमने दूसरे प्रोजेक्ट किए हैं यहाँ भी हमें काम करने की जरूरत है मैं एक दफा फिर मशकूल हूँ आप सबका इसके अलावा आप काम और भी है मैं जहाँ भी मुझे मौका मिलता है मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि बात करूँ हमें अपनी जो कैटल इंडस्ट्री है डेयरी फार्म है इसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है इसको डेवलप करने की ज़रूरत है ताकि हमें अच्छी हाइट मिल सकें और जो आगे इन्वामेंट के चैलेंजेस आ रहे हैं और इसके अलावा जो ट्रेसिबिलिटी के अनवारमेंट और इन्वायरमेंट के इशूज़ आ रहे हैं वो हम हल कर ही नहीं सकते स्लाटर हूँ हमें डेवलप करने पड़ेंगे मैं लेदर इंडस्ट्री के हवाले से खूसियों तौर पर बात कर रहा हूँ स्लॉटर हो डेवलप करने पड़ेंगे जो अभी खास तौर आमद आमद है तो आप देखें इतनी ज्यादा कुर्बानी की खाले होती है जाया कर देते हैं अवेयरनेस नहीं है हमारे पास और बाद में हम इम्पोर्ट करते हैं अरबोड करते हैं तो इसमें अच्छा खासा कट लग सकता है अगर हम सर ईद कर्बान की जो खाले हैं उसको अच्छे तरीके से संभाल लें तो आ, मैं चाहूंगा कि हमें जहां भी मौका मिले गवर्नमेंट लेवल पे भी चूंकि हमें हमारी मीटिंग होती है प्रेसिडेंट साहब की मीटिंग होती है तो इस हवाले से साहब आपका बहुत शुक्रिया क्या आपने जनाब रियाजुद्दीन शेख साहब और ख्वाजा मसूद साहब के एहतमाम में ये डिनर डिनर का अहतमाम किया है और इंडस्ट्री के बहुत सारे लोगों को यहाँ पे इकट्ठा किया है ये सिलसिला मा, मार्च तेईस के बाद से चल निकला है और अभी तक ये जारी है जिसमें से मैंने सिर्फ एक डिनर मिस किया है आ, बकाया जो लास्ट डिनर में अटेंड किया था उस यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट में था उसमें भी माशाल्लाह बहुत सारे दोस्त इकट्ठे थे उसमें एकडेमिया के भी बहुत सारे दोस्त इकट्ठे थे वहाँ पे बात की थी लिंकेज ऑफ एकेडेमिया और इंडस्ट्री के मुताबिक तो मैंने वहाँ पर रिक्वेस्ट की थी कि जो इंटर्नशिप स्टूडेंट्स लेना चाहते हैं हमें चाहिए कि इंडस्ट्री उन स्टूडेंट्स को ज़रूर इंटर्नशिप दे और पेड इंटर्नशिप दे आज अगर हम उन स्टूडेंट्स को पेड इंटर्नशिप देंगे तो कल वही स्टूडेंट्स जो हैं हमारे काम आएंगे वही स्टूडेंट्स को हम ट्रेन करेंगे अपने मुताबिक चाहे वो मार्केटिंग के लिए या जिस भी वो कैटेगरी में बारह से तमाम दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि हर इंडस्ट्री में कम से कम दो स्टूडेंट्स ज़रूर इंटेक्ट करें ये मलिक फैसल साहब ने बाद में इस चीज़ को सेकंड करते हुए रिक्वेस्ट की थी कि इंडस्ट्री के जितने भी बड़े इंडस्ट्री के लोग हैं कम अज़ कम दो स्टूडेंट्स को ज़रूर वो अडॉप्ट करें तो उसमें तो मैं दोबारा से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि हमें कंपोनेंट्स के लिए इंडस्ट्री लगानी चाहिए इस वक्त आपको पता है तकरीबन हमारा जो इंटरेस्ट रेट है तकरीबन बाईस से चौबीस है वैसे भी जो मुल्क इस वक्त इंडस्ट्री मौजूद है वो भी बड़ी मुश्किल से लोग चला रहे हैं अगर कलेक्टिवली हमको इंडस्ट्री कंपोनेंट्स की लगाना चाहें तो उस पर बातचीत हो सकती है इंडिविजुअल कोई भी इस वक्त नई दस्टी लगाने के मेरा ख्याल नहीं ख्याल के वो हक में होगा आ, इसके बाद एक टुस्टेक का प्रोजेक्ट है उसके लिए तकरीबन थ्री 3.2 बिलियन रुपीज जो है ना वो सेंक्शन है तो हमारे पिछले प्रेसिडेंट साहब ने उनसे वादा किया था तो दो, दो तीन साल पहले कि हम पाँच कनाल ज़मीन और शेड बना के देंगे तो मैंने इस सिलसिला में चेयरमैन टेंडी जोन साहब से बात की थी कि अगर वो पाँच कनाल ज़मीन और बना के दें तो वो प्रोजेक्ट जो है वहाँ पे लग सकता है जो कि बेसिकली वहीं पे लगना चाहिए जहाँ पे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट मौजूद है तो आपके चूँकि टेंड्री में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लग रहा है तो ये बेसिकली टेक्सटाइल के लिए होगा आ, आ, जो है प्रोजेक्ट तो इसमें ज़रूर मैं आप सी ओ साहब या यहाँ पर बैठे हुए तश्ीर रखते हैं मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूँगा चेयरमैन साहब से रिक्वेस्ट करूँगा रियाजुद्दीन शेख साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि इस चीज़ को जरूर देखें वरना ये प्रोजेक्ट जो है डेड हो जाएगा जी और ये डाइंग यूनिट है जो टेक्सटाइल के लिए लगेगा तो वहाँ पर نمایندوں کو سوسی کے ریاست کی چیز سا فاطمی چیز ہے جتنی برڈنگ نظر رکھتا ہے سب کو السلام علیکم مجھے منگل میں بتایا کہ مجھے کچھ کہنا ہے اس میں میں صاحب اسے ایک ہمیشہ بولاتے ہیں کہ لوگوں چننا کا دھیان بھی سے کراساب کے क्वेश्चंस تو اپ یہ بول نہیں سکتے میں حرکت کا حصہ ہوں اور اپ بھی سوال بھی جاتے ہیں ایک ضروری سی ہے

अभी फरमा रहे थे कि रॉ मटेरियल्स की प्रॉब्लम है और ज़ाहिर है कि यहाँ देखो फैक्ट्री जल्दी लगने की या या केमिकल्स बन जाए मेरी बीबी को उसके लिए चैनल काफ़ी देर से कोशिश कर रहा है प्रेसिडेंट साहब भी लगे हुए हैं कि हम एटीजी के अंदर वेयर हाउसेस कमर्शल वेयर हाउस इजाज़त मिल जाए काफ़ी हद हाँ तक हम पहुँच चुके हुए हैं करे करें कि थोड़ा सी ऑफ आउट लगाए और फिर उस में केमिकल आता है और फिर अपने यहाँ के ट्रेडर हैं वो अपना प्रोफिट उसके ऊपर चढ़ा चढ़ाते हैं और एंड ऑफ द डे आपका जो रॉ मेटेरियल है वो, वो, वो सिक्सटी से सेवनटी परसेंट महंगा मिलता है आपको अगर वहाँ से भी आप जो ड्यूटी फ्री ले लें ए पी सी के अंदर ड्यूटी फ्री आ जाएगा और आगे से अगर आप फोर नाइन टू में या जो आजकल रिटील चल रही है उसके साथ ले लें अगर ड्यूटी से हट जाए तो कम अज कम फिफ्टी परसेंट आप अगर सस्ते मिल जाए तो ख्याल है इन शाला आप कम्पीट बहुत अच्छे तरीके से कम्पीट कर सकते हैं जाहिर है, तो के तो है। थी थी तो कि जो काफ़ी फैक्ट्रियाँ हैं दूसरी चीज़ जो मेरी बहन ने कही है वो मैन इंपावरमेंट मैं समझता हूँ कि आजकल के ज़माने में अगर हम मुद्दियों को इंडस्ट्री में यूज़ नहीं करते हम बहुत बड़ी जो लेबर फोर्स है या इवन लेबर से ऊपर के चले जाए मैनेजमेंट के अंदर वो मिस कर रहे हैं और ये पता नहीं क्या हो जाएगा हमने भी काफी कोशिश की थी, थी शुरू में हमें भी थोड़ा सा झंझट हुई अभी अल्लाह के शुक्र है कि हमारी फैक्ट्री में तकरीबन दो हजार लेवल के ऊपर जो हमारी वर्ल्ड कप की लाइन है नाइनटी नाइन परसेंट उसके ऊपर है सबसे मुश्किल बार इसी तरह हमारे क्वाल्टी के अंदर बच्चे काम कर रहे हैं अच्छे अच्छे लेवल पीपर इसके अंदर तो अच्छा माहौल देना है क्योंकि हमारी बच्चियाँ जो है ना इस इज्जत के मामले में के तो इन चीज़ों में बहुत सेंसिटिव हैं अगर आप उनको बेहतरीन माहौल देंगे उनको इज्जत के साथ रखेंगे और वो इंशाल्लाह शह आपको तो बेहतरीन रिज़ल्ट दे देंगी और उससे जाके आपकी जो रोज़ की दूसरी सबसे बड़ी अच्छी चीज़ होती है कि रोज़ जगह नहीं बदलती तो आगे इस में तो थोड़े से ज़्यादा फोकस हो आम के आम तौर पे 99% आप साथ काम करेंगे तो मैं अपनी बहन भाइयों को फुल सपोर्ट करता हूँ और लोगों से गुजारिश करता हूँ कि बच्चियों को अच्छे तरीके से डट करें और उसको इज्जत के साथ चलाएँ और आपको माशा बेहतरीन इज्जत देंगे बहुत शुक्रिया जी بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا